इस वीडियो में हम देखेंगे ये जो सॉकेट है इसे सोर्स पीसीबी पे किस तरह से आराम से हम चिपका सकते हैं। पेस्ट लगाएंगे, थोड़ा सा सोल्डर हम लगाएंगे इसके ऊपर। एसएमडी गन को हम कम टेम्परेचर रखेंगे, लगभग 323 डिग्री हमने रखा हुआ है ताकि कोई प्लास्टिक कंपोनेंट जलाए नहीं। और इसे हम प्रॉपरली रख के दोनों तरफ घुमाएंगे। राजा रानी